यूसुफ खान उर्फ दलीप कुमार इस नाम से उनकी ज़िंदगी बदल गई। पेशावर के नाम से जमींदार सरवर खान का एक बार अपने बेटे यूसुफ के साथ नमाज अदा कर रहे थे, तभी मस्जिद के लाउड स्पीकर से आवाज़ आई कि इस बच्चे की ज़िंदगी में बड़े कारनामे लिखे हैं। यूसुफ खान का नाम बदलकर दलीप कुमार बनना उसी में तय हो गया था। दलीप कुमार के बर्थडे पर जानिए उनके कुछ रोचक तथ्य। दलीप कुमार एक बेहतरीन क्रिकेटर बनना चाहते थे। वे अपनी परिवार के साथ कारोबार के सिलसिले से मुंबई में रहने लगे थे। उस दौरान क्रिकेट का जुनून बन गया था। वह दिन रात क्रिकेट का ख्वाब देखते थे। यहाँ तक कि एक बार उन्होंने अपने दोस्तों ने उन्होंने कॉलेज के नाटक में हिस्सा लेने के लिए कहा तो दलीप कुमार ने इनकार कर दिया। दलीप कुमार बेहद ही शर्मीले हुआ करते थे। बता दें कि साल 1943 में दलीप कुमार ने अपनी फिल्म कैरियर की स्टार्ट की थी। वह एक इंटरव्यू में मुंबई के सबसे बड़े स्टूडियो बॉम्बे टॉकीज में पहुंचे थे। बॉम्बे टॉकीज में की मालकिन देविका रानी की नज़र उन पर पड़ी। देविका ने उन्हें गौर से देखा और पूछा कि एक्टिंग करोगे। उसके बाद जवाब में दिलीप कुमार बोले कि मुझे नहीं आती। देविका ने उन्हें कहा सीख जाओगे। इस दौरान दलीप कुमार के पिता का बिजनेस अचानक टूट गया। परिवार की सभी जिम्मेदारियां उन पर आ गई थी। दलीप कुमार बॉम्बे टॉकीज में 1250 रुपये महीने की सैलरी पर काम किया करते थे, लेकिन उस दौरान एक्टिंग का पैसा काफी बदनाम था, लिहाजा दलीप कुमार पर्दे के पीछे काम करने लगे। साल 1944 में वह रुपहले पर्दे पर जवार भाटा बनकर उभरे। वहीं दलीप कुमार ने अपने पिता को यह पता चला कि महीने तक की दलीप कुमार की बात नहीं की। साल 1947 में फिल्म मिलन के आते ही वह हिंदुस्तान के स्टार बन गए। उसके बाद जुगनू, मेला, शहीद, अंदाज, मदर इंडिया जैसी सुपरहिट फिल्मों की उन्होंने बौछार लगा दी।